दोस्तों इस वीडियो में आपको ब्लू व्हेल की आवाज सुनाई जाएगी जिसे रिकॉर्ड किया गया था एंटार्क्टिक ओशन में। दोस्तों हमारे इस दुनिया में इस वक्त सिर्फ 25,000 ब्लू व्हेल्स बची है, जिनमें से 8,000 के करीब एंटार्क्टिक ओशन में पाई जाती है। दोस्तों दुनिया की सबसे बड़ी ब्लू व्हेल को भी एंटार्क्टिक ओशन में देखा गया था, जिसकी लंबाई 117 फीट और जिसका वजन 180 टन यानी कि 50 हाथियों के बराबर था। आइए अब आपको ब्लू व्हेल की आवाज सुनाते हैं।